Don't ever change for anybody. Don't ever trade your soul. About the drag it, you can say, down, but you do it, this much. I mean, Chitangi the bus train arrived, the train is out the bus train, swing to. The other train, Siliguri Martin to be Siliguri Martin to be. Abi yabe rasta ban rahe na. लंबा सो रहा हो सान दिजे मुझे सिंगों में संग तो बुझो सिंगो रास्ता बने तो पेट सब कर रहे देखो अरे देखो कैसा करते हैं देखो ओ दालेरो दूधा काम तो दे रहा काम तो आने वाला है जंक्शन में आने वाला है थोड़े से तो हम जो बस ये सो फाइनली हम लोग को जो बस है ये आज रात हम इस बस से हम कोलकाता में जाएगा तब हम लोग जो बस में कोलकाता जाता ये है हम लोग का टिकट दे देता लोगो टिकट दो दे RP और एक ही लोगो है ना हम लोग देख सकते हैं यहाँ पे RP लिखा हुआ है टिकट है वारे किसी के नाम जो कोलकाता ले ना जो होटल या पूछ रहे होटल मनालिया लग मनीला होटल या बोल अगर आप लोग सिलीगुड़ी में अगर घूमने के लिए अगर आना चाहता है तो होटल यहाँ पे है होटल मनीला एक तो वहाँ पे है कोर्ट यार्ड बोल के वहाँ से बड़ा सा देख रहे हैं वो ये जिससे समय ना कि जो होटल चुम्बो बोला दे रहा और ओ जंक्शन ये सबसे बड़ा स्टेशन जंक्शन लगा दांग रहता उस स्टेशन से शो आने पे बहुत जगह ना तो सगान लखला शायद दिल्ली तो में ना ये क्या बोल तगारंग लंदे दिला ताशी सगान लजियो रे दिला फेरा अगर अब खासा खाना है तो यहाँ पे बहुत अच्छा रेस्टोरेंट है ताशी रेस्टोरेंट तो इसको जो थाली साशा नेपाली थाली कला या वो सना दे दो अगर अच्छा खाना है तो यहाँ पे बेस्ट ऑप्शन है देखो ऑर्गेनिक वो तो हम नहीं बोल सकते लेकिन अच्छा है पानी नहीं चिकन वाओ so delicious wow this one looks so yum wow oh दादा ने खाला सा सो हम लोग दादा रेस्टोरेंट से खाना खा के बाद में निकल के आ रहा है ओ घर खड़ा करके रखा हुआ है कोको ना के नाम करो सुन सास रखा हुआ है और कोको ना के नाम सुन सास रोज कोको ना के घर खड़ा करके रखा हुआ है हमको समझ बस तो दूसरा जगह जा रहा था बस तिरसा रात का जाने वाला 6:30 का बस है अब हम लोग अंदर में घुसने वाला है ओ तभी बस ना रहता ओ ये बस के अंदर में है आप लोग देख सकते हैं बैठने वाला है सोने वाला बैग है ऐसा करके बस यहाँ से ये साइड का स्लीपिंग वाला है ये साइड वाला बैठने वाला है ओके वो इसके ऊपर में फिर सोने वाला है ओके दिशो दे यो यहाँ से दिखाऊं दे दिशो लो सीट यहाँ दो यहाँ से दिशो दे यहाँ से चिपट दे और सा बस के मिनट रुपये रे छुट्टी टूटा चढ़ रहा है बस चढ़े दे और सा अरे तो हम जो बस में जो सेरा दिशो दे हम तो सीट रे अनि त कोलकाता जाँदा सिलगढी नि कोलकाता
train doesn't do it, bus doesn't do it, also. The best option to train is in the thing to go to come from some. 오, 땅아주 공다 까다 지들 주단 시간이 다른 지들 보던 제가 들렸어요. 보던 제가 본적 때 버스 그 타임 테이블 되어데 어떻게 버치도 보던 제가 가기도 रात 6:30 से 9:30 तक ये बस रोक देता है कुछ खाने के लिए कुछ डिनर करने के लिए तो ये हम लोग का पार्किंग हो गया तो यहाँ पे खाना अच्छा साइड मिलेगा अंदर तो अभी तक नहीं किया है हम लोग रूम में बस शंबर से अंदर तो बीबी ढाबा अगर आप लोग खाना खा के अगर बाई चांस अगर आपका गाड़ी का तेल ख़त्म हो गया अगर कुछ हो गया तो इसका जो रेस्टोरेंट है इसके पीछे में ये क्या बोलते हैं पेट्रोल पंप है यहाँ पे 2 पेट्रोल पंप है देखो यहाँ पे एक वहाँ पे यहाँ पे 2 पेट्रोल पंप है हम लोग जो अभी बस है वहाँ ये अभी पेट्रोल डालने के लिए वहाँ पे चला गया किसी खेलों से कोलकाता जो बनने के लंबा दिल्ली सगान दिल्ली रोहित नदी कैसा डाबा दिला बीबी डाबा लेकिन जब से चला कि सिर्फ बाई चांस कल सी किरण जो गाड़ी में तो वो दिल्ली जब ना खेल दी कहां दी कैबलो द पेट्रोल तो हाउस वहाँ ओ द दिल द एंड इंफॉर्मेशन तक गुड नाइट ओ हम लोग कोलकाता में आ चुका है अभी 6:14 बज रहे हैं ओ अभी हम लोग कोलकाता में है तंगज कोलकाता ले서 지도 주당 가면 주실라 동치 주당 제가 कोलकाता से 주당 가면 주실라 के도 신도 दिल्ली ले서 आइनादा oh what a beautiful view कच्चे ये एयरपोर्ट रोड है यार हल्दीराम एयरपोर्ट रोड है दिलाओ हम लोग कोलकाता के हावड़ा स्टेशन में जा रहे हैं हम लोग पैदल जा रहे हैं अब देखेगा क्या क्या होता है हम लोग कोलकाता हावड़ा स्टेशन जो होता है लेट्स सी बस हमको माँ का याद दिला दिया रे ओ ये कोलकाता का मौसम है मौसम तो बहुत अच्छा है मतलब से तो पे आपको देखो यहाँ पे लिखा हुआ है यहाँ पे देखना पड़ेगा यहाँ पे तो नहीं है ये तो वर्क इन प्रोग्रेस लिखा हुआ है ओके देखा हूँ हमने वाह वाह शायद मुझे लग रहा है अभी बस मिला है मुझे ऐसा लग रहा है अभी ओके राइट ओरे वेदर तो बहुत अच्छा है इतना गर्मी भी नहीं है यार अभी कुछ और टाइम जो मौसम हम थोड़ा इंतजार करके बैठेगा यहाँ पे बस का सिडनी बहुत तकलीफ फंस गए मुझे लग रहा है 15 रुपये कर रहे हैं
Ahora business zo chetan phala pa ko disur ba mama dang jo sun hai dai kale khane kara oh je da hore oh dang jo hore bridge dosta hore bridge अब hore bridge में पहुंच गया है जो अभी ये ऐसा पास हो गया वहाँ पे हावड़ा स्टेशन है जो हम लोग को जो अभी रहने जगह वो हल्दीराम है जगह मतलब दूसरा हल्दीराम है साझा जिला वो जिला से वाह दादा खा जा क्या बनना यार अब जो नेक्स्ट हम तो हावड़ा पे चलते हैं तो ओके खाओ ओए कौन दूर है ऐसा हम लोग अभी बोट में जाने वाला है यहाँ पे तो बहुत सारा रश है वाह यहाँ पे देखो यहाँ पे क्या हो रहा है वो यहाँ पे देखो इस अंदर में क्या हो रहा है आप लोग कुछ पता आप लोग कुछ हो रहा है क्या अभी हम लोग सोचा था वो बोट में जाएगा लेकिन वो प्लान कैंसिल हो गया तो अभी हम वो ब्रिज में जा रहे हैं ब्रिज में अभी ये ब्रिज में जाएगा क्योंकि हम लोग को थोड़ा रास्ता थोड़ा भटक गया है नंबर से हम ऊपर से शास्या अभी संभव यार संभव तो नहीं चलो दी हावड़ा स्टेशन है हावड़ा स्टेशन मेरा जो लैंग्वेज है उनका बोलो नॉलेज थोड़ा सा प्रॉब्लम है ना अब यहाँ से हम लोग बोट में जाएगा इसका टिकट काउंटर शायद यहाँ पे होगा टिकट काउंटर जिला टिकट काउंटर हाउस है ना और द टिकट चाहिँ घुम्नु ठुलो रहेछ र दिने हावड़ा ब्रिज नहीं खर्चा बाबूगढ़ में यहाँ एयरपोर्ट रोड पर जाए दूसरा दिन रहेछ खत्म